अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको दिखाएंगे एलईडी ठीक करने का तरीका कि आप अपने घर में एलईडी सेवर किस तरह ठीक कर सकते हैं। यह इसमें क्या फॉल्ट है और किस वजह से आता है, ये हम आपको बताएंगे और इसे ठीक करके आपको दिखाएंगे। ये हम इसके अंदर लगाएंगे तो ये फ्लैशिंग कर रहा है, आप देख सकते हैं। ये ऑन नहीं हो रहा, ये फ्लैशिंग कर रहा है। तो इसे हम खोल लेंगे ऊपर से, ये कैप खोलेंगे। उसके बाद हम इसका सर्किट चेक करेंगे, इसके सर्किट में प्रॉब्लम है। इसे हम खोलेंगे पूरे को। आपको यहाँ से पेचकस की मदद से आप खोल सकते हैं। ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसका, ये आप पेचकस की मदद से खोल के सर्किट इसका बाहर निकालेंगे। ये आपको खोल के दिखाएंगे पेचकस की मदद से। बारीक सा पेचकस है, की मदद से हम आपको खोल के दिखाएंगे। ये आपको थोड़ा थोड़ा यहाँ से साइडों से घुमा घुमा के खोलना पड़ेगा। इसके लॉक होते हैं, लॉक खुल गए इसके। ये देख सकते हैं आप, इसे हमने खोल लिया। ये इसका सर्किट है अंदर, इस पूरे को हम निकाल लेंगे सर्किट को, और फिर देखेंगे ये फ्लैशिंग क्यों कर रहा है। कि एलईडी ठीक है, फ्लैशिंग कर रही है एलईडी, जिसकी वजह से ये चल नहीं रहा। और इसका भी हम सर्किट चेक करेंगे, उसमें क्या फॉल्ट है, क्यों फ्लैशिंग कर रहा है ये हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। देख सकते हैं इसका सर्किट बाहर आ गया। हम देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। ये आप देख सकते हैं इसके जो है, ये सेल का इशू है। ये जो सेल है इसकी वजह से ये फ्लैशिंग कर रहा है। इस सेल को हम चेंज करेंगे। जो सेल है इसका इशू है, जिसकी वजह से ये फ्लैशिंग कर रहा है। अब हम इसे चेंज करेंगे। अभी हम इस सेल को निकालेंगे सोल्डिंग करके, फिर इसमें न्यू सेल लगाएंगे। ये देख लें, हमने सेल निकाल लिया है। और ये जो सेल है ये 6.8 UF का है और
450 वोल्ट का है। ये आप देख सकते हैं 6.8 UF और 450 वोल्ट। आपने यही ये 10 UF का भी आप लगा सकते हैं अगर 6.8 का ना मिले। वोल्ट जो है 450 होने चाहिए। अच्छा, ये आप देख सकते हैं ये इस साइड वाली जो है ना, ये माइनस की है। ये सेल आप तरीके से लगाइएगा। ये वाला जो हिस्सा है वाइट, और ये माइनस ऊपर लगा हुआ, माइनस लिखा हुआ है ऊपर, ये माइनस का साइन है। ये देख सकते हैं दोनों तरफ ये हिस्सा माइनस पे लगेगा, और जो इसका दूसरा हिस्सा है वो प्लस है। ये दूसरा हिस्सा प्लस है और एक पिन का एक हिस्सा माइनस है। तो सब आपको समझ आ गई होगी। ये पॉइंट पिन का ये वाला हिस्सा जो है माइनस है, और बोर्ड में भी इसी तरह आपने देख के लगाना है। बोर्ड में भी प्लस माइनस होता है। ये आप बोर्ड पे देख सकते हैं, ये प्लस लिखा हुआ है, ये प्लस पॉइंट है इसका। ये आपने सेल को प्लस पॉइंट वाले को प्लस पे लगाना है और माइनस इधर लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं, ये न्यू सेल हमने ले लिया है 10 UF का। वो इसका वाला जो था ओरिजिनल वो 6.8 UF का था। ये आप देख सकते हैं इधर भी माइनस लिखा हुआ है। ये माइनस वाला माइनस के ऊपर बिठाएंगे बोर्ड पे, और प्लस वाला प्लस की जगह। ये प्लस वाला हम प्लस पे बिठा रहे हैं और माइनस वाला माइनस पे लगा रहे हैं। इसे लगा के सोल्डिंग कर देंगे तो ये अपनी जगह पे फिट हो जाएगा। ये हम काविये की मदद से इसे फिट करेंगे, सोल्डिंग करेंगे यहाँ पे। ये हम देख सकते हैं काविये की मदद से हमने इसको सोल्डिंग करना है। ये आप याद रखिएगा, माइनस वाला माइनस पॉइंट पे लगे, प्लस वाला प्लस पे। अगर आपने उल्टा लगा दिया तो ये ख़राब हो जाएगा सेल। ये हम देख सकते हैं ये सोल्डिंग कर रहे हैं काविये की मदद से, ताकि ये अपनी जगह पे फिट हो जाए। ये सोल्डिंग कर दी हमने, देख सकते हैं ये अपनी जगह पे फिट हो गया है। अब ये जो एक्स्ट्रा इसकी वायर है जो ऊपर तक निकली हुई है, इसे हम काट के छोटा कर देंगे ताकि ये बंद हो जाए, सर्किट अंदर चला जाए और ये बंद हो जाए। एक्स्ट्रा जो इसकी टांगे थी वो हमने काट दी है। बाकी सोल्डिंग अपनी जगह पे हो गई है, आप देख सकते हैं। ये देखें, ये अपनी जगह पे सोल्डिंग हो गई। ये देखें आप, ये सेल अपनी जगह पे लग गया। ये माइनस वाला माइनस साइड पे, प्लस वाला प्लस साइड पे। अब हम इसको वापस बंद करेंगे। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये हमने इसको अपनी जगह फिट कर दिया है। अब हम इसे सीरीज़ लगा कर चेक करेंगे कि ये सही हुआ कि नहीं। ये सीरीज़ है, सीरीज़ के ज़रिए हम इसे चेक कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं ये ठीक हो गया है, फ्लैशिंग नहीं कर रहा। इसका सेल का प्रॉब्लम था, सेल हमने चेंज कर दिया है और ये ठीक हो गया है। ये आप देख सकते हैं ये सेल का इशू इसका रिज़ॉल्व हो गया
और ये ठीक होगी एलईडी। दोबारा मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। हमारे पेज को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। शुक्रिया।